दोस्तों आज हम बात करेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बारे में। देखिए यह एक क्लासिकल मेडिसिन है जो लगभग सभी ब्रांड में अवेलेबल है। बहुत सारी कंपनियों का यह आता है। काफी बेहतरीन मेडिसिन है। यह बहुत पुराने सालों से इसका इस्तेमाल है वो होता आ रहा है। तो आज हम ये सीतोपलादी चूर्ण के बारे में बात करेंगे कि किस तरह की मेडिसिन है, इसके फायदे क्या है, कैसे आपको इसे लेना है, इंग्रेडिएंट्स क्या है, सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो अगर पहले इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें, यानी कि सीतोपलादी चूर्ण में क्या क्या है, अगर इसकी बात करें तो देखिए इसमें जो है पिपली, इलायची, दालचीनी, बंसलोचन और मिश्री, इस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स से मिलाकर इसे जो है बनाया गया है। तो फायदों की अगर मैं बात करूं तो देखिए जिनको सर्दी जुकाम, कफ, खांसी की प्रॉब्लम है वो बनी रहती है, तो उस कंडीशन में काफी अच्छी जो है मेडिसिन रहती है, उन्हें इसका सेवन है वो करना चाहिए। दोस्तों देखिए खांसी चाहे सूखी हो या गीली, सभी में यह बहुत असरदार है। इसके अलावा अगर आपको कोई एलर्जी होती है या फिर कफ वाली खांसी चलती है या फिर छाती में कफ जम जाता है तो उसमें भी काफी उपयोगी जो है रहती है। ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, साइनस के अंदर भी इसका काफी बढ़िया फायदा है वो देखा जाता है। जिनके फेफड़े कमजोर हैं यानी फेफड़ों की कमजोरी में भी इसका यूज है वो किया जा सकता है। फेफड़ों को मजबूत करने का काम करता है। फेफड़े के लिए एक बेहतरीन टॉनिक का भी काम करता है। बहुत सारे लोगों के हाथ पैरों में जलन होती रहती है, तो अगर जलन जैसी कोई प्रॉब्लम है हाथ पैरों में तो उस कंडीशन में भी काफी असर करता है। अब देखिए कफ एंड कोल्ड की वजह से जिनको कमजोरी जैसी महसूस होती है, कमजोरी हो गई है कफ एंड कोल्ड की वजह से, तो उसमें भी फायदा करता है। यह आपके कमजोरी को दूर करने का भी काम करता है। अब इसके अलावा देखिए यह आपके पेट के लिए भी अच्छा है, पाचन शक्ति बढ़ाता है। जिनको भूख नहीं लगती है, खाने का मन नहीं करता, अरुचि रहती है, उसमें भी यूजफुल है ये। इसके अलावा मुंह का स्वाद खराब होना, किसी तरह का टेस्ट पता नहीं चलना जैसी प्रॉब्लम को भी दूर करने का काम करता है। इसके अलावा टीबी या पुराना बुखार हो, पसलियों का दर्द हो, उस कंडीशन में भी बहुत ही अच्छा असर दिखाता है। तो इन सभी प्रकार की प्रॉब्लम में सीतोपलादी चूर्ण का काफी बढ़िया फायदा है वो देखा जाता है। आप इसका इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे कैसे लेना होता है, अगर इसकी बात करें तो देखिए 3 से 5 ग्राम तक दिन में 2 या 3 बार तक आपको जो है इसे शहद के साथ लेना चाहिए। दोस्तों देखिए अगर शहद ना हो तो इसको कभी भी सूखा ना लें। देखिए अगर शहद ना हो तो हल्के गुनगुने पानी से मिलाकर खाना चाहिए। दोस्तों देखिए डोज जो होती है वो हमारी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग होती है। अगर आपको ज्यादा समस्या है वो नहीं है तो आप इसे 2 बार लेकर देखिए। अगर 2 बार से फायदा नहीं मिलता है तो आप इसे 3 बार तक है वो लेकर देख सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन देखिए जिनको डायबिटीज है, शुगर है, वे इसे ना लें। तो दोस्तों ये थी सीतोपलादी चूर्ण के बारे में कुछ जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। माय नेम इज जितेश एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।